भारताचा सरन्यायाधीश म्हणून राष्ट्रपती भवनात शपथ घेतल्यानंतर तिथून सर्वप्रथम महात्मा गांधी आणि डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर यांच्या प्रतिमेला त्यांच्या पुतळ्याला आदर व्यक्त करण्याकरता तिथे पुष्पहार केलं बाबासाहेब आंबेडकरांनी जी घटना आपल्या सर्वांना दिलेली आहे त्या घटनेनुसार स्वातंत्र्य समता बंधुत्व आणि एकता या मूल्यांचं पुढले पुढे नेण्यासाठी त्या मुल्यांचं जतन करने मेरा बाबा साहब नहीं कल नाराजी कहीं नहीं इससे पहले भी जो जो पद पे वो था उसी को उसने न्याय दिया और अच्छे अच्छे जो कि निर्णय लिए है ये मेरे से तो आप लोगों को ज्यादा मालूम है क्यूँकी पत्रकार आया हुआ है

sáng 야, 고

णि शिल्पा परं नमानिरामि मूषादा भे रमणि शिल्पा परञ नमानिरामि सुराम च Obrigado. Uh -huh.

भारताचा सरन्यायाधीश म्हणून राष्ट्रपती भवनात शपथ घेतल्यानंतर तिथून सर्वप्रथम महात्मा गांधी आणि डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर यांच्या प्रतिमेला त्यांच्या पुतळ्याला आदर व्यक्त करण्याकरता तिथे पुष्पहार केलं आज माझी महाराष्ट्रामध्ये पहिली भेट आहे देशाचा सरन्यायाधीश झाल्यानंतर आणि थे चैत्यभूमीला इथे बाबासाहेबांची स्मृती आहे त्या स्मृतीला वंदन करून पुढचं माझं कार्य चांगल्या रीतीनं व्हावं बाबासाहेब आंबेडकरांनी गटने नुसार, सम्ता, एक्ता जी घटना आपल्या सर्वांना दिलेली आहे त्या घटनेनुसार स्वातंत्र्य समता बंधुत्व आणि एकता या मुल्यांचं पुढे नेण्यासाठी त्या मुल्यांचं जतन करण्यासाठी मला बाबासाहेबांचा आशीर्वाद मिळो याकरता मी प्रार्थना केली नाही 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 मी फक्त जे झालं ते कळवलं मी नाराजी काही माझी काही नाही आय एम नॉट फसी अबाउट प्रोटोकॉल भारत का सरन्यायाधीश नाते के दिन आते शपथ लेते हैं कि तुरंत बावजूद मैंने दिल्ली में सुप्रीम कोर्ट में जो महात्मा गांधी की और बाबा साहेब आम्बेडकर की प्रतिमा है वहां जाके उनका अभिवादन किया आज मेरी महाराष्ट्र में पहली विजिट है सर्वोच्च न्यायालय का न्यायमूर्ति तो सर्वोच्च न्यायालय का सरनयाधीश होने के बाद में बाबा साहेब आम्बेडकर ने जो अपने को घटना दी है वो घटना के विहित इस देश में स्वतंत्र समता बंधुत्व लिबर्टी इसके जो प्रिंसिपल्स है वो आगे बढ़ाने के लिए बाबा साहब का मुझे आशीर्वाद मिले इसके लिए बाबा साहब से आशीर्वाद लेने था। आपको तो कोई भी माँ को अच्छा ही लगेगा ना माँ तो वही अपेक्षा करती है कि अपना बेटा बड़ा हो और उसको रिस्पेक्ट मिले और उससे हाथ से देश के बहुत अच्छे काम हो ये हर एक माँ बाप की इच्छा रहती है तो मेरी है का, कार्यकाल बेहद ही कम समय का है लेकिन उम्मीद करती हैं कि जितना भी समय उनके पास है आ, देश को एक अच्छा जजमेंट जो है वो देखने को मिलेगा श्योर बिल्कुल होगा ही वो अभी अभी इससे पहले भी हाँ। जो जो पद पे वो था हाँ। उसी को उसने न्याय दिया और अच्छे अच्छे जो कि निर्णय लिए है ये मेरे से तो आप लोगों को ज्यादा मालूम है क्यूँकी पत्रकार में वो आया हुआ है मेरे से अब आप, आपको ज्यादा मालूम है आंसू जब जब इसके लिए आए थे वो दुख के और आनंद के दोनों से आनंद इसके लिए है कि चलो बेटा सबसे बड़े पद पे गया और थोड़ा आपकी याद आ गई तो थोड़ा दुख होगा वो दुख और सुख मिश्रित अश्रु थे वो क्योंकि सावेदी इस टाइम रहते थे तो आपको बहुत आनंद आता था क्योंकि जस्टिस साहब के जड़न बनने में साहब का ज्यादा योगदान है सर ने सर ने नाराजगी व्यक्त की कि सीपी मुंबई सीपी उनको मिलने ने के बाद में क्या कहेंगे इनको पूछ लीजिए ना चलो दोस्तों ताजा वर्तमान 사이트 टाइम्स टुडे टीम को शेयर करा सब्सक्राइब करा अनन then i come to up.